सुन सोने दिया कंगना के सौदा इको जया, दिल देना ते दिल मंगना के सौदा इको जया, के सौदा इको जया। अगो ओ मैनू जवाब देंदी है जे मैं चिड़िया दे नाल गल करनी है ते चांद ना होते सितारे ना होते और तेरा बुढ़ा ना हुंदा तू ही सारे ना होते। अगर ट्रेन थोड़ी जी तेज होवे तो आवाज किद्दा दी आऊगी? क्या बात, सत श्री अकाल जी। तुसी देख रहे हो V24, मैं दविंदर मंड, ते पेश है प्रोग्राम मेरी कहानी मेरी जबानी। प्रोग्राम शुरू करन तो पहले एक चीज़ मैं कहूँगा, अज तुहानू पंछी दी आवाज़ां भी सुनूगियां, थोड़ियां मोटर गड्डी दी आवाज़ां जिहड़ियां ओह सुणन नूं मिलणगियां, क्योंकि अज असीं बाहर बैठे हाँ ते जिहड़ी शख्सियत अज साडे नाल बैठी है उहनां नूं तुसी कई पंजाबी फिल्मां दे विच, पंजाबी स्किटां दे विच ते बॉम्बे भी देखिया होगा। बॉम्बे एक कॉमेडी शो होया सी, उत्थे भी ओह पहुँचे सी ते उहनां दा नाम है रेखा कश्यप जी। ते जलंधर थिएटर दा उहनां नूं एक महारथी मन्निया गया आ ते 20 साल तों उपर दा समां हो गया थिएटर नाल जुड़दे हुए। तो अज उन्हां दा आपां इंटरव्यू करन इत्थे आए हां स्पैशल, ते खास गलबात करांगे। सब तो पहला उन्हां दा स्वागत करदे हां। मैम बहुत बहुत स्वागत है जी। सत श्री अकाल जी, तुहानू भी असी स्वागत करदे हां कि तुसी इत्थे आए, और बड़ा चंगा लग रहा। तो सारे दर्शकों का भी बहुत बहुत स्वागत है जिहड़े इस टाइम देख रहे ने सानू। मैम सब तो पहला ये दसो, सेहत किवें है? बिल्कुल फिट एंड फाइन। क्या बात है। मैं जिमें पहलों गल की कि 20 साल तो उपर समा हो गया तुम्हें थिएटर के नाल, जलंधर थिएटर के नाल जुड़े हुए, तो मैंने लगता जी शुरुआत वो आप थिएटर तो करांगे, पर उस तो पहले आप बचपन तो शुरुआत करते हैं। बचपन में मैम कोई इदा का शौक सगा एक्टिंग के नाल जुड़न का, कोई किसी पास होर ध्यान से? असी जदों छोटे होंदे ना, सानू एक रस्ता जिहड़ा आ पता नहीं हुंदा कि असी किहड़े रस्ते ते तुरना आ जी। फिर जिहड़े साडे वड्डे आ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਤੋਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਤੁਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਲਾਡਲੀ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਲੜਕੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ 5 ਬ੍ਰਦਰ, ਫਿਰ ਅੱਗੋਂ ਮੇਰੇ ਕਜ਼ਨਸ ਵੀ ਬ੍ਰਦਰ ਹੀ ਸਾਰੇ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਐਜ਼ ਅ ਗਰਲ ਚਾਈਲਡ ਨਹੀਂ ਟ੍ਰੀਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮੁੰਡਿਆਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਟ੍ਰੀਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਉਹੀ ਬਰਫੀਆਂ ਵੰਡੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮਿਠਾਈਆਂ ਵੰਡੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਦੂਏ ਬੰਨੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਹਾਏ ਕੁੜੀ ਹੋ ਗਈ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦਕਾ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕੁੜੀ ਆਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਅਤੇ ਬੜੇ ਚਾਅ ਲਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ, ਮੇਰੇ ਤਾਈ ਜੀ ਨੇ ਬਰਫੀਆਂ ਵੰਡੀਆਂ। ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲਾ ਵੈਲਕਮ ਸੀ ਨਾ, ਉਸ ਵੈਲਕਮ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਈ, ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਜੇ ਘਰ 'ਚ
ਪੰਜ ਮੁੰਡੇ ਆ ਤੇ ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਪਜਾਮੇ ਆਉਣੇ ਤੇ ਛੇਵਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀ ਪਜਾਮਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਵੀ ਪਜਾਮਾ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਓ ਜਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਸੋ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਅਪਬ੍ਰਿੰਗਿੰਗ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ ਆ ਮੇਰਾ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਖੇਡਾਂ ਖੇਡਦੇ ਹੀ ਬੀਤਿਆ ਸਕੂਲਿੰਗ 'ਚ ਮੈਂ ਸਕਾਊਟਿੰਗ ਫਿਰ ਗਰਲ ਗਾਈਡ ਔਰ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਇਨ ਟੱਚ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਖੁਦ ਇੱਕ ਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਸਕਟਬਾਲ ਕੋਚ ਔਰ ਪਲੇਅਰ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਘਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਪੋਰਟਸ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਟੈਕਨੀਕਸ ਦੱਸੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੇਟਾ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 'ਚ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋਵੋ ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਕਾਊਟ ਐਂਡ ਗਾਈਡ 'ਚ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਪਹਿਲਾ ਪੜਾਅ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡਾ 10ਵੀਂ ਔਰ 10ਵੀਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੜਾਅ ਸੀਗਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਔਖਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਖੇਡਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੂਸਰਾ ਸਪੋਰਟਸ ਵਾਲੇ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਛਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਕੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ 'ਚ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਸੀਗਾ ਜਿਵੇਂ ਥੀਏਟਰ ਹੋ ਗਿਆ ਭੰਗੜੇ ਹੋ ਗਏ ਗਿੱਧਾ ਫਿਰ ਸਕਿੱਟਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਫਿਰ ਮੋਨੋ ਐਕਟਿੰਗਸ ਕਰਨੀਆਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪੜਾਅ ਆਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਕਾਊਟ ਐਂਡ ਗਾਈਡ ਵੱਲੋਂ ਪੇਪਰ ਲਏ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਬੈਸਟ ਸਕਾਊਟ ਐਂਡ ਗਾਈਡ ਕੱਢਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਕਾਊਟ ਐਂਡ ਗਾਈਡ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੇਪਰ ਹੋਣਾ ਆ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਵਾਰਡ ਨਾਲ ਸਨਮਾਨਿਆ ਜਾਊਗਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਪੇਪਰ ਉਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਅੱਛਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਦੇਣਗੇ ਅਤੇ ਬਸ ਉਸ ਸ਼ੌਂਕ ਨੇ ਨਾ ਰੁਕਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕੀਤੀ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਵੀ ਲਏ ਸਪੋਰਟਸ 'ਚ ਵੀ ਨਾਮ ਕਮਾਇਆ 10ਵੀਂ ਦਾ ਪੜਾਅ ਵੀ ਪਾਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਬੈਸਟ ਸਕਾਊਟ ਐਂਡ ਗਾਈਡ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਉਹ ਪੇਪਰ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਸ ਵੀ ਹੋਈ ਅਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਗਾਈਡ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਲਿਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਮਤਲਬ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਐਡੀਆਂ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਛੋਲੀਆਂ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਵੱਲ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਤੋਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਥੀਏਟਰ ਵੱਲ ਕਿਵੇਂ ਐਕਟਿੰਗ ਵੱਲ ਕਿਵੇਂ ਆਉਣਾ ਹੋਇਆ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਘਰ ਤੋਂ ਹੀ ਮਿਲਦਾ ਆ ਸਿੱਖਿਆ ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਤੋਂ ਖੈਰ ਮੇਰਾ ਸਰਕਲ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਥੀਏਟਰ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਲਗਾਵ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਨੋਰਾ ਰਿਚਰਡ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੁੱਕਸ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀਗੀ ਫਿਰ ਮੁਨਸ਼ੀ ਪ੍ਰੇਮ ਚੰਦ ਜੀ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਫਿਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ 10th ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਲੱਸ 2 ਵਾਲਾ ਪੜਾਅ ਆਇਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦਾ ਕੀ ਲੈਵਲ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗੂਗਾ ਕਿ ਸੁਣ ਕੇ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਆਰੀ 'ਚ ਬੀਂ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਡੀਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਦੀ ਫੁੱਲ ਬਣੂਗਾ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਊਗੀ ਬਸ ਮੈਂ ਵੀ ਉਸ ਦਿਨ ਦਾ ਉਡੀਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਫਿਰ ਸਕੂਲ ਗੇਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਦੇ ਹੀ ਸੀਗੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਆਡੀਸ਼ਨਸ ਆਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਥੀਏਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰੋ ਅਤੇ ਕਾਲਜ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਥੀਏਟਰ 'ਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਬਈ ਥੀਏਟਰ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਖੇਡਾਂ ਹੀ ਖੇਡਣੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਖੇਡਾਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗਰਾਊਂਡ ਸੀਗੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਦੀ ਨਕਲ ਉਤਾਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਔਰ ਉਹ ਟੀਚਰ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਦੁਹਰਾਉਣਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਕਲ ਉਤਾਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਨ ਆਫ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਨਾਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਹ ਕਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਥੀਏਟਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਉਣ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਡੂ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਆਪ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਉ ਜੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਹੋਣਾ ਜੀ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਕਲ ਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਮੋਨੋ ਐਕਟਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅੱਛਾ ਇੰਨੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਔਰ ਫੇਸਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਇਹ ਮੋਨੋ ਐਕਟਿੰਗ ਹੈ ਮੈਮ ਇੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਜਾਂ ਨਕਲ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ
थोड़ा बहुत याद हो, हाँ एग्जैक्टली तो नहीं लेकिन थोड़ा मैनू याद आ कि असी मैं जिहड़ा पहला अपना लाइफ का एज अ फीमेल कॉमेडियन खिताब जितया सीगा वो 99 दे विच जितया सीगा और उहदे च मेरी पहली परफॉर्मेंस एज अ भंड अच्छा जिहड़ी आ मैं दित्ती सीगी अच्छा उत्थे तां चलो पहली परफॉर्मेंस देती सीगी ते खिताब भी जित लिया सीगा इत्थे जे थोड़ा जिहा हो जावे जी बिल्कुल क्या बात है एक बहुत अज दा एपीसोड जिहड़ा बहुत हासियां वाला मज़ेदार होने वाला मैनूं लगदा जी वो इस तरह सी गल कि असी भंडा दी वार्तालाप जिहड़ी आ तैयार कीती सी और इक्को ही वन मैन आर्मी शो तैयार कीता सीगा लाइक कि ओ भंडा ओ मैं के चांद ना होते सितारे ना होते ओ मैं के चांद ना होते सितारे ना होते ओ तेरा बुढ़ा ना हुंदा तू ही सारे ना होते क्या बात क्या बात सो इदां दियां ओ टीचर बाजी सीगी और पूरा उन्होंने ना असी याद कर करके मन दे विच छोटे छोटे बिट्स बनाए फिर उन्होंने बिट्स नू जोड़ के एक पूरा प्ले या वन एक्ट प्ले या तैयार किया और उन्हूं एज मोनो एक्टर रिप्रजेंट किया सीगा फिर गाना भी बड़ा वधिया बहुत मशहूर होया सीगा ईवन मैं जदों कॉलेज एंटर करना तो मैंने सारे ने कहना गाना सुना के जा गाना सुना के जा गाना सुना के जा वो गाना जिहड़ा सीगा लगता इत्थे भी सुनाना पैना हाँ मैंने याद आ उस गाना मैं कभी भूल नहीं सकती क्योंकि कहते कि पहली जड़ी है ना चाहे तुसी गलती की हो चाहे पहला तुसी बहुत चंगा काम किया हो तुहानू कभी नहीं भूलदा तो वह तो फिर भी लाइफ एज एक्टर शुरुआत हुई सी सो मैनू तो नहीं कभी भूलदा वो सी कि सुन सोने दया सुन सोने दया सुन सोने दया कंगना के सौदा इको जया दिल देना ते दिल मंगना के सौदा इको जया के सौदा इको जया मतलब रेखा कश्यप जी एक बेहतरीन अदाकारा होने के नाल नाल एक बेहतरीन कॉमेडियन होने के नाल नाल बेहतरीन सिंगर भी ने नहीं सिंगर तो असी इत्थे ही हाँ जी बाकी असी कलाकार भी उदो हुने आ जदों असी स्टेज ते हुने आ वैसे तो आप नॉर्मल लाइफ जीने आ पर यह है कि इंसान जदों तक है सीखता रहे और एक कलाकार होने नाते जदों असी सीखते रहने आ तो बड़िया चीज़ा जड़िया सानू कमी भी लगती है और बड़िया चीज़ा साढ़े अंदर भी होंदिया ने जड़िया कि उभर के आंदियां ने और मैं समझती हाँ कि कुड़ियाँ चाहे वह किसी भी फील्ड च ने उन्होंने अंदर एक कलाकार जरूर है बिल्कुल और सिर्फ लोड़ है तो उस कलाकार नू पछाणन दी खैर असी कॉलेज दियाँ तो होर बहुत मिठिया यादा ने जिवें कि एक ये भी होंदा सीगा ने उस टाइम ते आज तो जे असी 15 to 17 साल पहले दी गल करिए असी जदों कॉलेज एंटर ही कीते सीगे कि कंपटीशन होंदा सीगा एक जोश होंदा सीगा और दूसरा एक ये भी होंदा सीगा कि असी पढ़ाई दे नाल नाल इन्हां चीज़ां नू भी कायम रखना वा और अपनी जिहड़ी कॉलेज तो फीस भी माफ़ करवानी है क्योंकि अगर फीस माफ़ नहीं होगी तो कितने तो घरदियां ने कहना कि बेटा असी इन्नी फीस दे नहीं सकते हायर स्टडी तुसी रहन दिओ या घरे रहो और अगर मैं वह कोशिश ना करती तो शायद अज तो कोई 20 साल पहला शादी हो जाती और शायद कित घर के कोने च बैठ के रोटियां बनाते होना सीगा ते होर बहुत चीज़ा जड़ियाँ वा नहीं कर पाना सीगा रेखा जी जिदा तुसी गल की कि तुसी खेड़ा नाल जुड़े हो फिर उस तो बाद थिएटर शुरू किया जो तुसी थिएटर वाल होए उदो खेड़ा नू छड़ दिता सी कि वह भी नाल नाल करते रहे नहीं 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 स्पोर्ट्समैनशिप तो मरदे दम तक नहीं छड़नी चाहिए सानू क्योंकि एक स्पोर्ट्स परसन ही है जिहड़ा खेड भी सकदा किसी नू हसा भी सकदा किसी नू रवा भी सकदा किसी नू कुट भी सकदा किसी नू अपना भी बना सकदा पर जे अज दे समय दी गल करिए तुहाडा पंजाबी इंडस्ट्री विच इक वड्डा नाम है खेडां वल नहीं तुसी गए ये किस तरह नहीं इदा नहीं है मैं आई डिड माई BPED फ्रॉम पटियाला यूनिवर्सिटी और मैं एक बहुत रिप्यूटेड कॉलेज जिहड़ा कि इस टाइम बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर्स उत्थों निकल के आए ने उत्थों मैं स्टडी की थी अपनी स्पोर्ट्स दी क्योंकि मेरे डैड का बड़ा वड्डा सुपना सीगा कि मैं स्पोर्ट्स फील्ड ना छड्डा सो मैं अपनी BPED की थी भागो माजरा कॉलेज खरड़ दे विच है
SKR कॉलेज, शहीद कांशी राम कॉलेज है भागो माजरा, बहुत वधिया कॉलेज है जिथे कि सिर्फ फिजिकल एजुकेशन की पढ़ाई जी कराई जाती है। और उस कॉलेज ने मैनू इन्ना क सिखाया ना, मेरी जिंदगी का एक जो नैक्सट पड़ा सीगा, उतों मैं सीखा कि असी किस तरह अपनिया मुश्किलां अपने औखे टाइम नू सौखे टाइम च बदल सकते हैं। क्योंकि मैं जदों मेरी सिलेक्शन तो पटियाला हो गई सी, फिर मैनू पता चलिया कि मैनू सीट मिल सकती है उत्थे, ते मैं जो उत्थे गई वो पूरा एकदम टिपिकल पिंडा वाला माहौल और पूरी स्ट्रिकनेस, प्रिंसीपल होंदे सी बहुत वधिया, उन्हां नू असी मिले जाके मेरे मदर ने साफ ही कहता सीगा बेटा तुसी शहरां च पढ़े हो इत्थे तक पहुँचे हो और मैनू नहीं लगता कि तुसी इत्थे रह पाओगे क्योंकि इत्थे बहुत स्ट्रिकनेस है, फोन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो मैं कहा मम्मी एक कोशिश कर लें। तो प्रिंसीपल नू जाके असी रिक्वेस्ट की कि सर इदा मैं एक आर्टिस्ट भी हाँ, मैं एक स्पोर्ट्स परसन भी हाँ, तो मोर ओवर मैं एक प्राइम टाइम RJ भी हाँ क्योंकि मैं ऑल इंडिया रेडियो दे विच एज एन आर्टिस्ट मेरी एंट्री हो चुकी सी, दूरदर्शन च मेरी एंट्री हो चुकी सी और एक बहुत वधिया शो जिहड़ा कि बॉम्बे मैं करके आई सी पंजाबी चक दे, बिल्कुल, और उस शो नू मैं जितया भी एज मिमिक्री आर्टिस्ट। तो एक इन्ना इन्ना कुछ पिछे पिछोकड़ नाल जुड़ चुका सीगा और एक वड्डा मेरे कोल एक्सपीरियंस सीगा थिएटर दा, क्योंकि मैं कॉलेजेस दे विच थिएटर कीता भी, क्योंकि कॉलेजेस दे विच प्रोफेसर अरुण मेहरा जी जिन्हां ने बहुत उम्दा जड़ियां स्क्रिप्ट्स जड़ियां लिखियां सीगियां फीमेल फिटिसाइड दे उपर और विमेन एम्पावरमेंट दे उपर, असी उहदे ते काम कीता और काफ़ी ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਨੇ ਟਰੋਫੀਜ਼ ਔਰ ਮੈਡਲ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਕਾਲਜ ਕਲਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਆ ਗਿਆ ਉਦੋਂ, ਅਤੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ SG ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਸਪੋਰਟਸ ਦਾ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਬਾਲ ਬੈਡਮਿੰਟਨ ਐਥਲੈਟਿਕਸ ਦੀ ਪਲੇਅਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਔਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਪੂਰਾ ਸਪੋਰਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਡੀਨ CCA ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਔਰ ਢੋਲ ਵੀ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਵਜਾਇਆ ਆ। ਅੱਛਾ। ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਜ਼ਨਦਾਰ ਢੋਲ ਉਠਾ ਵੀ ਸਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵਜ਼ਨਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਜਾ ਵੀ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਕਰਦੇ ਕਰਾਉਂਦੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਟਿਕਣ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਢੋਲ ਸਿੱਖਣਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਿੱਖ ਲਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਐਡੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਕਿ ਤੋੜਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਦੁਗਣ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਡਗਾ ਕੀ ਆ, ਢੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਢੋਲ ਦੀ ਵਧੀਆ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣਾ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸਲਿਊਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰਸ ਨੂੰ, ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰਾ ਜੋਸ਼ ਭਰਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ। ਔਰ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਕੁੜੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਢੋਲ ਵਜਾਇਆ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਕੱਲੀ ਕੁੜੀ ਐਸੀ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਢੋਲ ਵਜਾਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਕੱਲੀ ਕੁੜੀ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਐਸੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਬੰਬੇ ਜਾ ਕੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਅਤੇ ਮੰਦਰਾ ਬੇਦਾ ਹੋਣਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਫੋਰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮਮਿਕਰੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮਮਿਕਰੀ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਯਾਦ ਕਰਨੀ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ, ਜੇ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਰਾਤ ਚਾਨਣੀ ਮੈਂ ਤੁਰਾਂ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਰੇ ਪਰ ਛਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਹੈ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਆ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਜ਼ਹਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ। ਸੋ ਸਫ਼ਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸ਼ੋਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਢੋਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉਸ ਮੰਚ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਬਾਏ ਹੈਂਡ ਨਹੀਂ ਵਜਾ ਸਕਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਢੋਲ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿੱਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ ਢੋਲ ਵਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੱਜਿਸ ਨੂੰ ਨਚਾਤਾ ਸੀਗਾ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਚਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਢੋਲ ਦੇ ਬੀਟ ਕੁਝ ਇੱਦਾਂ ਸੀਗੇ,
टोन सी जी रिदम सी जिन्हें बाकी सारे दे पैर थिरका दिते सीगे। बाकी मैं हुण तक जड़िया अपने वोकल कोर्ड्स तो या अपने गले दी साउंड तो कह लो जड़िया वॉइसिस बाकी हुण तक मैं 150 तो ज़्यादा वॉइसिस जड़िया वा वो निकालियाँ वा और बहुत सारे एक्ट्रेस सिंगर्स या टेक्निकल साउंड जिन्हों कह लो फिर बीट बॉक्सिंग जड़ी है वो मैं करती रहनी हाँ जी। रेखा जी कोई ऐसी आवाज़ जड़ी तुसी साढ़े दर्शकों सामने कोई कढ़नी चाहते हो वो जी बिल्कुल फेवरेट चीज़ होगी जी। सारिया वॉइसिस जड़िया मेरिया फेवरेट ही ने बट जिदा हुण मैनू कुदरती माहौल बड़ा चंगा लगता वा हुण इहदे विच जे उडीक करदे आपां कोयल दी तो एक कोयल किस तरह बोलेगी कोयल तो अपनी बोली बोलूगी लेकिन असीं जदों उहदे नाल गल करनी है जां मैं उहदे नाल जदों गल करनी है तो मैं इस तरह करदी हाँ अगों वह मैनू जवाब देंदी है जे मैं चिड़िया दे नाल गल करनी है तो सो इदां दी आवाज़ा। फिर कुछ टैक्निकल साउंड हुंदियां ने जिद्दां मान लो पंछियां दी अलग हो गईयां कुछ चीज़ आ मान लो ट्रेन आ रही है वह किद्दां चलूगी और ट्रेन जिहड़ी है जे पत्थरां तों निकल रही है वह किद्दां दी आवाज़ करदी है ट्रेन अगर पानी चों निकल रही है पटरी दे उपर पानी है वह किद्दां दी आवाज़ निकल रही है ट्रेन अगर एक खाली ब्रिज तो जा रही है तो वह किद्दां दी आवाज़ कढ़ेगी। सो ये सारिया चीज़ा जिहड़ियां एक टैक्निकल साउंड दे विच आउंदियां ने वह भी मैं तुहानूं कढ़ के दिखा रही हूँ क्योंकि उहदे विच भी साडे जिहड़े वोकल कोड और जिहड़ा माउथ दा साडा जिहड़ा पॉइंट्स ने कुछ टंग दे पॉइंट ने या कुछ साडे फेस नूं बनाउणा पैंदा है ताकि वह जिहड़ी परफेक्ट आवाज़ है वह निकल पावे। सो जिदा हजे ट्रेन स्टार्ट ही होवे तो किद्दां दी आवाज़ निकलूगी अगर ट्रेन थोड़ी जी तेज होवे तो आवाज़ किद्दां दी आऊगी इस तरह ही पपेट्स किस तरह लड़दियां ने या वो जिवें कि हुण थोड़ा ड्रामेटिकल आपां कोई शो कर रहे हैं या असीं काफ़ी सारे नुक्कड़स करते हैं तो अजकल पपेट्स घट गई ने लेकिन असी मैन ह्यूमन पपेट जो बनाने या मैं खुद बनती हाँ तो वह किदा दी मतलब उन्होंने बोल चाल और उन्होंने जोड़ा जैसर पोस्टर आ वह किदा का होंगे आ वह भी आवाज़ा राही असी लोगों जोड़ा सुनाने दिखाने ताकि जो परफेक्ट मैसेज है उन्होंने तक पहुँच सके जिदा कि क्या बात वाह मज़ा आ रहा अज एपीसोड करन दे विच। ए तो चलो होगी मिमिक्री दे गल क्योंकि थोड़ा जो देखा जाए मिमिक्री का जोड़ा भी थोड़ा पूरा है बहुत लंबा है 150 तो ज़्यादा आवाज़ा हूँ आप गल करते थोड़ी एक्टिंग करियर की पहली बार जो टीवी पर आए वो किहड़ा शो सी किहड़ी फिल्म सी जां कोई भी स्किट सी तो परिवार का उदो रिएक्शन की सीगा जी। फस्ट टाइम मैं जलंधर दूरदर्शन तो अपना जोड़ा आ प्रोग्राम स्टार्ट किया और उदे विच दूरदर्शन तो विजय शायर सर ने बहुत सपोर्ट किया उन सानू वन लाइन देंदे सीगे कि इस वन लाइन के उपर तुसी एक्ट करना है लाइक उन्होंने मैनू उस टाइम तो मैनू उन्होंने ना एक कहो जिहा करैक्टर दे दिता वो कहिंदे चाहे
अज तू स्टार्ट कर रही है, अगर इस करैक्टर नूं तू 20 साल बाद भी करूंगी ना तो लोग तेनू बहुत प्यार देंगे। तो वो करैक्टर सीगा मेरा सस का करैक्टर लाइक कि जेड़ा इंसान कभी इन चीज़ों वाल गया ही नहीं, कभी उन्हें सोचा ही नहीं है ना, तो उन्हें एकदम टीवी पर जाने का मौका मिल जाए, और वह भी मेन लीड सस का करैक्टर, वो आले दुआले सारे करैक्टर्स घूमते होंगे सके, तो मैं लगता सीगा कि यह बहुत नैचुरल होना चाहिए आ। बिल्कुल। तो मैं क्या ना तो मेरी सस तो ना मैं उस चीज़ को फील किया, मैं किदा करूँगी सर? सर कहते कोई गल नहीं, मैं पता तू कर लेना आ, बीइंग ए थिएटरिस्ट तू कर लेना आ, तो सोच किवें करना आ। मैं क्या ओके सर, चलो हौली हौली करते कराते स्टेट तैयार हो गया, कहानी बन गई, असी पूरा दूरदर्शन पर पहुँच भी गए। और मान साहब तुम यकीन करना, साडे उस 20 मिनट के एपीसोड के 22 मिनट की रिकॉर्डिंग होंदी सी, 2 मिनट का सिर्फ चेंज ओवर होंदा सीगा, ते 23 मिनट असीं फ्री होंदे सीगे। अच्छा जी। कोई कट नहीं, कोई फंबल नहीं, कोई उहदे विच री एडिट नहीं, कुछ नहीं, मतलब सीधे ही जाता सीगा, कोई फंबल कोई कुछ नहीं। मैं लगता मैं इतने अद्धे घंटे का बैठ के एपीसोड करता तो मेरे भी फंबल हो जाते हैं, पर एक बड़ी वड्डी गल है कि 23 मिनट का जब करना तो वो कोई फंबल नहीं, कोई रीटेक नहीं, कोई कुछ नहीं, एक बहुत वड्डी गल है जी। बिल्कुल। उदे करके मैं पूरे पंजाब दे विच बहुत ज़्यादा प्यार मिले, लोग चिट्ठिया पाते सके, लोग मैं स्पैशल मिलन आते सके कि साढ़े घर की यह समस्या वा, साड़ी नूँह इदा करती है, और तुम एक सस का करैक्टर कर रहे हो, तुम ऐ वाला जोड़ा टॉपिक है अपने एपीसोड दे विच लाओ, ते ताकि वो जेड़ी साड़ी नूह है तुहानू बहुत फॉलो करती है। एक बिल्कुल मन साहब सच्ची कहानी है, क्योंकि एक बार मैं बैंक दे विच कुछ काम करा रही थी, तो पिछो बजुर्ग दंपत्ति आए मेरे को, कहिंदे बेटा तुसी दूरदर्शन च काम करदे हो? मैं क्या हाँ जी। कहिंदे तुहानू पछाण लिया? अच्छा। मैं कहा आंटी किद्दां पछाणिया? उत्थे तां मेरा मेकअप हुंदा आ, मेरी लुक चेंज हुंदी है, मैं सस दा करैक्टर करदी आ। कहिंदे असीं तुहानू तुहाडी आवाज़ तों पछाण लिया। अच्छा। ते मैं ना रिक्वेस्ट करनी है तुहानू। मैं कहा हाँ जी बैठो, तुसीं दसो मैनू। कहिंदे तुसीं ना अगले एपीसोड च दस्यो कि नूहां धीआं नूं ना अपने सस ससुर दी माँ प्यो नूं इज्जत देनी चाहीदी है, तूं तूं करके नहीं बोलना चाहीदा। ते मैं क्या अच्छा कोई नहीं आंटी जी, आप अगली बारी इस तरह का कुछ स्टोरी बनावांगे। कहिंदे क्योंकि साडे घर दे ना रोटी खानी भुल जांदे जदों तुहाडा हसदा पंजाब आना हुंदा प्रोग्राम, ते मेरी नूह नूं बड़ा पसंद है। कहिंदे जे उहनूं पसंद आ ते फिर जे तुहाडियां गल्लां पसंद आ जाणगियां ते साडा तां घर सुधर जाऊगा। सस दी गल कीती, मैनूं लगदा जदों सस दी गल चलदी है ना तो इह हुंदा कि सस कपत्ती होणी आ। ना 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 हां, वह बिल्कुल कपत्ती नहीं सी, थोड़ी जी जॉली नेचर की सी सस, और हर गल दे विच ना वो थोड़ा जा सी मसाला, और तेरी मेरी तू तू मैं थोड़ी जी करके, पर असी जिहड़ा उहदा एंड करदे सीगे ना वह एक बड़ा वधिया मैसेज वाला हुंदा सीगा। लाइक मेरा जिहड़ा रोल आ सस दा रोल आ भावें, लेकिन मैं अपनी नूह नूं प्यार भी बहुत करदी सीगी, और उहनां नूं नसीहतां भी देनियां, गल्लां गल्लां च गल समझा भी देनी, और अपनी भी कह देनी कि मैं सस वां, सस विच दो सस्से हुंदे ने, ते सुन लै मेरी गल, सस्सा सप भी हुंदा। क्या बात क्या बात। रेखा जी कोई ऐसी याद जिहड़ी शो दे नाल जुड़ी होवे ते साडे दर्शकां दे नाल सांझी करनी चाहो? हाँ बहुत यादा ने, क्योंकि शो तो साड़ा बहुत चलिया और बहुत मकबूल रहा, फिर हाले भी लोग उस करैक्टर नू याद करते हैं, और मैनू पूरा माण है कि मैं बहुत इंजॉय किया वो टाइम जिहड़ा सीगा ना, और अज भी किसे मौके जदों सानू दूरदर्शन जाण दा मौका मिलदा ते गेट तो लैके एंट्री जिथे होंदी है उत्थे तक लोग देखते हैं, रेखा जी तुसी ओ वेरी गुड वेरी गुड, बहुत वधिया सीगा, मतलब वो यादा पूरियां एन ताजियां हो जांदियां ने। फिलहाल एक जड़ी सब तो वड्डी गल होई हुए कि ये जड़ा सीरियल सीगा मेरे सौरियां च भी देखा जांदा सीगा, ते उन्हां नूं एक्चुअली पता ही नहीं सीगा कि ये सस ने साडी नूह बन जाणा। बहुत सोहणी गल होई है। तो ते मेरे मदर इन लॉ पहले ही शायद टीवी ते देखदे सीगे, आफ्टर मैरिज उन्हां ने दस्सिया कि हाँ मैं देखिया होया तुहाडा प्रोग्राम, ते मैं कहा शायद ये भी अच्छी गल होगी कि उन्होंने मेरा काफ़ी ज़्यादा जरा नेचर सीगा
मेरे जड़े किते हुए कम्मा नू उन्होंने बहुत पसंद किया सराया ते आज वो मान फील करते हैं कि साड़ी नू टीवी ते आंदी है। जो रेखा जी वो शो पूरा है ना हिट हो गया सारे पासे चर्चा होगी कि शो आ रहा है परिवार की खुशी कहो जी सी जी बहुत वधिया सीगा क्योंकि मेरे मदर बहुत सपोर्ट करते सीगे और फादर ते ऑलवेज सपोर्टिंग सीगे घर दी फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया है इस बारे मैं कभी उन्होंने रोकया नहीं कि शूटिंग लेट है या सवेरे है असं डिस्टर्ब होवांगे इदा का कुछ नहीं उन्होंने बहुत सपोर्ट किया चाहे वह फील्ड स्पोर्ट्स का सीगा चाहे वह थिएटर का सीगा चाहे वह अपने टीवी स्क्रीन पर सीगा बहुत सारिया फिल्म्स दे विच काम करन दा मौका मिलिया आया वा लेकिन उन्होंने कभी नहीं मैनू ये कहा और हुण इहदे च मेरे सारे फ्रेंड्स ने बहुत मेरा साथ दिता कि किते किते लोड भी पैंदी सीगी डबल रोल करन दी ते दे सपोर्ट कि नहीं असी हैगे आ ना तू कर अपना तो हुण तक वो जिहड़ी है लड़ी वो चलती आ रही है ते मोर ओवर हुण आई एम ब्लेस्ड कि जेडे मेरे को पार्टनर ने मेरे हसबैंड ने वो भी बहुत सपोर्ट कर दिया। रेखा जी जो गल करिए थिएटर की 20 साल तो ज़्यादा समा हो गया तो ही थिएटर के नाल जुड़े हुए हो जो तुम थिएटर करते उदो किमें थिएटर हों जे अज की जनरेशन थिएटर करती है इन दोवों की अंतर लगता है कि अज की जी जनरेशन है कि वह इन्नी वधिया है कि वह थिएटर के पूरी पंक्चुअल हैगी पूरे डिसिपलिन हैगी कि अगर असी वो वाला टाइम पीरियड याद करिए ऑलमोस्ट दो दहाके हो गए सानू रंगमंच दे नाल जुड़िया मेरा पहला प्ले जड़ा आ जलंधर दे यादगार हॉल दे विच होया सीगा उस च मेरा डबल रोल सीगा नीरज कौशिक सर द्वारा लिखा गया सीगा बहू और दो उन्दे च मैनू रोल करन दा मौका मिलिया सी बहुत वधिया राइटर उहदे च अमरजीत रोडे सर भी सीगे और इन्होंने मैनू रोटरी क्लब की एक स्टेज पर वेख्या सीगा कि मैं अपना वन एक्ट प्ले और मोनो एक्टिंग कर रही हूँ और आई गॉट फर्स्ट प्राइज़ तो ये उत्थे जज बन के आए सी दैन दे ऑफर मी कि साढ़े स्टाइल आर्ट एसोसीएशन दे विच असीं प्ले कराने तो कैन यू ज्वाइन अस तो मैं कहा मेरे लिए होर वड्डी केड़ी गल हो सकती है सर कि मैं प्ले जड़ाया करा पर रौला ये सीगा कि रंगमंच करना है तो तुहानू टाइम डिवोट करना पैना जी फिर टाइम डिवोट करना है तो फैमिली नू भी समझाना पैना है बिल्कुल तो मैनू इस गल की बहुत ज़्यादा तसली सीगी कि मेरे मदर उस टाइम मैनू उस प्ले दे विच लैके आए वो एक इन्ना वड्डा प्ले सीगा कि पूरा यादगार हॉल बुक पूरा फुल कोई सीट नहीं और उस लैवल दे उपर तुसी जस्ट जंप करके उस स्टेज ते पहुंचे हो और डबल रोल करना है इन्ने वड्डे कलाकारां दे विच बिल्कुल ते जो प्ले हो गया प्ले बहुत सक्सेसफुल रहा प्ले की वाह वाही बहुत ज़्यादा हुई मोर ओवर वो 700-800 तो वकील ही सीगे जिहड़े उत्थे पहुंचे सीगे बहुत वधिया रहा तो लेट हो गए असी बहुत ज़्यादा 12:30 बज गए सानू पहला ही प्ले घरदियां दे उस टाइम कहड़ा साढ़े कोल मोबाइल हुंदे सीगे ते मैनू सर कहंदे कि असी बेटा तुहानू घर छड्ड के आवांगे मेरे मदर मेरे नाल असी कहा ठीक है असी घर गए साढ़े मन च बहुत डर कि पता नहीं हुण डैडी जी ने की कहना आ क्योंकि प्ले दी वारी जड़ी 11 बजे आई फुल लेंथ प्ले सीगा प्ले खत्म करदे करदे चेंज ओवर करदे करदे 12:30 बज गए मैं कहा हुण डैडी जी बहुत गुस्से होणगे ते असी जदों घर पहुँचे उन्होंने तो आपां सेंड ऑफ करता कि ओके थैंक यू जी घर गए तो मेरे दादा जी मेरे साड़ी जॉइंट फैमिली सी उदों दे ऑल स्लीपिंग मेरे पापा कल्ले मेरे फादर साहब बैठे सीगे उन्होंने कहा कि प्ले किदा दा रहा जिते मेरे मन च 10-15 वो सवाल आ रहे थे कि खबरदार ये वो है ना और उन्होंने कहा कि प्ले किदा दा रहा तो बस वो सरप्राइज और मैं वो दिन कभी भूल नहीं सकती कि वो मेरा पहला दिन सीगा कि मैं प्ले किया लोगों ने मेरी पहचान जड़ी है एक रंगकर्मी के रूप में की और मेरे खुद के फैमिली ने मैनू इन्ना सपोर्ट किया सो बहुत वधिया सीगा वो जी फिर हौली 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 मैनू 2001 तो 2003 दे विच नेहरू युवा केंद्र दे नाल जुड़न का मौका मिलिया और ऑनरेरियम मिलता सीगा ते सानू 100-100 पिंड अलॉट कर दिते गए अच्छा हुण एक पिंड दे विच जदों जाना
फिर अगले पिंड नाल जुड़ना, फिर तीजे पिंड, चौथे पिंड, है ना। तो जलंधर तो लैके रुड़का कला ब्लॉक मेरे को पूरा सीगा, 100 पिंड जिहड़े उहदे नाल जुड़े इदां साडे कोल सीगा। मैं इसलिए गल दसन जा रही हाँ क्योंकि उदों साइकलां होंदियां सीगियां साडे को, और साइकल कदी होनी तो दो जणियां ने बैठ के असीं चले जाना भी पिंड जाना आ, उत्थे असीं मैसेज देना आ, साडी ड्यूटी है असीं चैक करना आ, लोगों नूं अवेयर करना। साढ़े को अवेयरनैस प्रोग्राम आते सी चाहे वह किसी भी टॉपिक तो होवे, नशियां ते है, फीमेल फिटिसाइड ते है, है ना, और किसी भी पंचायती मुद्दे ते है। थोड़ा जिहा इत्थे मैं रोकना चाहूँगा, वो जिहड़े प्रोग्राम थोड़े कोल आउंदे हुंदे सीगे सारा तुसीं आप लिखदे हुंदे सी जी? उहदी असीं पहलां स्क्रिप्टिंग करनी, स्क्रिप्टिंग करके बकायदा उहदी अप्रूवल लैनी कि असीं लिखिआ आ। फिर उत्थे पिंड पिंड जा के पंचायतों के विच उत्थे सानू कोई वधिया मंच तो नहीं मिलते सीगे, क्योंकि पिंडां दे विच तुहानू पता हालात उस टाइम की होणगे, और वो ग्राउंड लैवल ते जिहड़ा असीं काम कीता ना उहने साडे अंदर इन्ना क कॉन्फिडेंस भर दिता ना, असीं रूह तक जांदे सी बंदे दी। मान लो एक पिंड दे विच अगर 500 की आबादी है तो उत्थे 350 मुंडे ही है, कुड़ियाँ सिर्फ 150, तो मतलब कि उत्थे फीमेल दे नाल वो बर्ताव किया जा रहा सीगा कि उत्थे लोड़ सीगी कि असी इस टॉपिक नू छेड़िए, और असी जा जा के उत्थे पूरी टीम अपनी जड़ी नुक्कड़ वाली है तैयार की, फिर जा के उत्थे हर नुक्कड़ च प्ले किते, लोगों नू समझाया, लोगों नू दस्या कि एक औरत दी, एक कुड़ी दी, एक बेटी, एक धी, एक नूह दी एक वैल्यू की होंदी है, क्योंकि जे लोग वैल्यू समझणगे तो उस चीज़ नू प्यार करनगे। फिर जदों हौली हौली वो गैप घट गया ना, असी क्या असी सक्सैसफुल हाँ। फिर उस तो बाद असी नैक्सट पिंडां दे विच नशियां दे उपर बड़ा काम किया कि जेडे लोग जेडे नौजवान नशा कर रहे ने क्यों कर रहे ने, क्योंकि वड्डा कारण सी बेरोज़गारी, उन्हां कोल काम काज ही नहीं सीगा, और जिन्हां को काम काज सीगा वो पैसे वाले लोग जेडे उन्हां नू वो चीज़ प्रोवाइड करते सीगे, यूज़ करते सीगे, थोड़े थोड़े पैसे दे के उन्हां नू मिसगाइड करते सीगे, तो लोग नशे वल जांदे सीगे। असी छोटे छोटे सैल्फ हैल्प ग्रुप बनाए, पिंडां दे मुंडियां नू नाल जोड़िया, उत्थे स्पोर्ट्स क्लबां इजाद कीतियां, स्पोर्ट्स क्लब क्योंकि स्पोर्ट्स साडे तुहानूं मैं शुरू तो ही कह रही हाँ कि मन दे विच रूह दे नाल जुड़ी हुई चीज़ आ, और उत्थे छोटे छोटे मैचेस, छोटे छोटे टीमां, छोटे छोटे क्लब इजाद कर दिते असी। हौली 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 बहुत ज़्यादा जिहड़ा साडा जिहड़ा वो एक साल का सफ़र वो तय हो गया, और मैनू उदों बेस्ट नैशनल सर्विस वॉलंटियर का जिहड़ा अवार्ड है वो नेहरू युवा केंद्र वालों दिता गया, क्योंकि उन्होंने पता सीगा कि ये कुड़ी कभी स्पीच तो नहीं गई, ये कुड़ी कभी छुट्टी नहीं की, ये कुड़ी ने कभी जिन्ने भी टॉपिक्स गए आ उन्होंने उपर टॉप दे उपर जाके डिबेट की है, और एदिया रिपोर्ट्स जड़िया बनिया वा ये बहुत वधिया बनिया वा, और उन्होंने रिपोर्ट्स के आधार पर जड़ी है कमेटी जड़ी है जो भी नैशनल सर्विस वॉलंटियर का चूज करती है, फिर वो अवार्ड मिले। फिर वह सानू 2 साल का पीरियड होंदा वा, लेकिन असी पिंडा तो अज भी नहीं टुटे, असी अज भी किसी पिंड दे विच जाके नाम लैने आ, उन्हां नूं दसदे आ वी असी वो वॉलंटियर हाँ या असी स्पोर्ट्स दीआं एक्टिविटीआं करवाउणीआं ने, तो लोग सानू प्यार करदे ने, यस तुसीं वेलकम, कदी उन्हां ने ये नहीं कहा कि तुहाडा स्वागत नहीं करदे। असी रंगमंच दीआं एक्टिविटीआं उत्थे बहुत कराईआं, उन्हां ने बहुत सानू वधिया तरीके नाल स्वागत करदे आ, कुड़ियां नूं असी लैके जाईदा वा, और जिथे लोग डरते सीगे कि असी कुड़ियां नू थिएटर वाले पासे नहीं भेजना, हुण अपने आप मुहारे फोन आंदे ने कि रेखा जी नैक्सट प्ले कदों है, मेरी बेटी या मेरी भैन या मेरी कज़न है उन्हें जुड़ना है नाल, तुसी उन्हां नू जोड़ो नाल। तो फिर इसलिए आपां इह कह सकदे आ कि बहुत माहौल चेंज है, जिथे चीज़ां की घाट सीगी, पैसे की घाट सी, रिसोर्सिज़ की घाट सीगी, हुण असी रिसोर्सिज़ भी पैदा किए आ, असी वो मंच भी तैयार किए आ, असी वो स्क्रिप्टिंग भी की है, असी उन्हां रंग कर्मियों नू भी नाल जोड़िया वा, तो आर्टिस्टां नू भी नाल जोड़िया वा, जेड़े कि वाकई एक सोशली चेंज चाहते हैं, सोशल इनकलूजन चाहते हैं जी। रेखा जी शायद तुहानू ना याद होवे पर मैनू याद है, क्योंकि मैं इन्हां दा एक प्ले देखण आया सी मुक्ति धाम,
ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਪਲੇ ਹੋਇਆ ਪਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਰੇਖਾ ਜੀ ਨੂੰ 104 ਬੁਖਾਰ ਸੀ ਅਤੇ 104 ਬੁਖਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਲੀਡ ਵਾਲਾ ਕਰੈਕਟਰ ਸੀ ਬੜਾ ਦਮਦਾਰ ਕਰੈਕਟਰ ਸੀ ਉਹ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿ 104 ਬੁਖਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਫੋਰਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਲਿਆ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਨੂੰਨ ਸੀ ਨਾ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ੌਂਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸ਼ੋਅ ਮਸਟ ਗੋ ਔਨ, ਕਿ ਕਦੀ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਆਲਰੇਡੀ ਇੰਨੇ ਦਰਸ਼ਕ ਆ ਚੁੱਕੇ ਸੀਗੇ, ਫਾਈਨਲ ਡੇ ਸੀਗਾ, ਔਰ ਐਡਾ ਉਹ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਮੇਲਾ, ਗਦਰੀ ਬਾਬਿਆਂ ਦਾ ਮੇਲਾ, ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਪਲੇ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਔਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਲਾਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਲਾਕਾਰ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਕਲਾਕਾਰੀ ਕਾਹਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਬੁਖਾਰ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਬੈਠ ਗਈ ਕਿ ਮੈਂ ਬੁਖਾਰ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਪਰਫੋਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚਿਆ। ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਰੂਗਾ ਕੌਣ, ਰਿਪਲੇਸਮੈਂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਫਿਰ ਇਸ ਲਈ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰਿਪਲੇਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਤੀਸਰਾ ਚੌਥਾ ਥੋਟ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾ ਥੋਟ ਯੈਸ ਯੈਸ ਅਤੇ ਯੈਸ, ਇਹੀ ਕਰਨਾ ਆ ਔਰ ਇਹੀ ਕੀਤਾ ਆ। ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਪਲੇ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀਗਾ, ਜਨੂੰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਕਿ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜੋਕਰ 'ਚ ਰਾਜ ਕਪੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸ਼ੋਅ ਮਸਟ ਗੋ ਔਨ, ਅਤੇ ਸ਼ੋਅ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦਾ। ਸੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਫਿਲਮ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਥੀਏਟਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇੱਕ ਨੁੱਕੜ ਪਲੇਅ ਦੀ ਸਟੇਜ ਆ, ਕਰੋ ਜੀ। ਜੀ ਰੇਖਾ ਜੀ, ਸਮਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ, ਪਰ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਲਈ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੋ, ਅਤੇ ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੁੜੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਈਸਟ ਐਂਡ ਵੈਸਟ ਗਰਲਜ਼ ਆਰ ਬੈਸਟ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜਲੰਧਰ 'ਚ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਵੈਂਚਰ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਫਿਲਹਾਲ। ਇੱਥੇ ਵਿਰਸਾ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਣਾ ਕੌਫੀ ਹਾਊਸ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਸੀਗੀ। ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਫਰੈਂਡਸ ਫੀਮੇਲ ਨੇ ਜੁੜ ਕੇ ਇਹ ਪੂਰੀ ਸਲਾਹ ਬਣਾਈ ਕਿ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਵਿਰਸਾ ਵਿਹਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਕਾਊਂਟਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਕੌਫੀ ਸ਼ੋਪ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਲਾਸਟ 6 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜਲੰਧਰ ਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯੈਸ ਅਗਰ ਵਿਰਸਾ ਵਿਹਾਰ 'ਚ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਰੇਖਾ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਰੇਖਾ ਦਾ ਕੌਫੀ ਹਾਊਸ ਵੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਵੀਕਐਂਡ 'ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਫਟਰ ਮੈਰਿਜ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆਪਣਾ ਚੇਂਜਿਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਰੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਥਾਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਔਰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਇਹ ਸੋਚਦੀਆਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲੀ ਇਹ ਸੋਚਦੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਭੈਣ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂਗੀ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਣਾ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਬਣੀਆਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਫਰੈਂਡਸ ਵੀ ਬਣੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡਸ ਬਹੁਤ ਬਣੇ, ਔਰ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਨੈਸ਼ਨਲੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਰਫੋਰਮ ਕੀਤਾ ਥੀਏਟਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਇਰਾ ਬਹੁਤ ਵਧਿਆ, ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਬਹੁਤ ਬਦਲੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟਰਮਸ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ, ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਂਦ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹੀ ਚਾਹਵਾਂਗੀ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨੇ ਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟਾ ਰਿਸੋਰਸ ਮਿਲਦਾ, ਵੱਡਾ ਰਿਸੋਰਸ ਮਿਲਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੋਗੇ, ਤੁਰਦੇ ਰਹੋਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੋਗੇ, ਜੇ ਰੁਕ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਰੁਕੇ ਰਹਿ ਜਾਓਗੇ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਇੱਕਦਮ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਵੈਬ ਸੀਰੀਜ਼ ਵੀ ਅਪਕਮਿੰਗ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੈਕਟਰ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਮਿੰਦੋ ਦੀਆਂ ਪਾਥੀਆਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਹੀ ਹੋਣੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਫਰੈਂਡ ਹੈ, ਔਰ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਅਪਕਮਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਵੈਬ ਸੀਰੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਹੈ 1 2 2 4, ਔਰ ਉਹਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਮਨੀਸ਼ ਸਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਛਿੰਦੋ ਦਾ, ਔਰ ਛਿੰਦੋ ਪਾਏਗੀ ਧਮਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਕਰੈਕਟਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸੱਚੀ ਗੋਹਾ ਪੱਥਣ 'ਤੇ ਵੀ ਲਾ ਛੱਡਿਆ, ਪਾਥੀਆਂ ਪਾਥੀਆਂ ਪੱਥਣੀਆਂ ਵੀ ਸਿੱਖ ਲਈਆਂ ਸੀ,
ਤੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਜੋਲੀ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਕਾਮੇਡੀ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋਗੇ ਵੈਬ ਸੀਰੀਜ਼ ਨੂੰ। ਜੀ ਜੀ ਰੇਖਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੋਂ ਤੋਂ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮੌਕੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋਗੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜੀ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡਾ ਇਹ ਐਪੀਸੋਡ ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਲਈ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਵੀ24। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।